الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها، وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم، وبث فيها من كل دابة، وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه، يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه، حملته أمه وهنا على وهن، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا آپ کے سامنے میں نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 10 سے لے کر آیت نمبر 15 تک کی تلاوت کی ہے. مکے میں یہ سورت نازل ہوئی ہے، اور اس سورت کا نام اللہ کے ایک نیک بندے لقمان کے نام پر ہے. لقمان کی شخصیت عرب میں مشہور و معروف تھی، لوگ انہیں جانتے تھے ایک عقل مند اور سمجھدار آدمی کے طور پر. ان کی باتوں کو، ان کے اقوال کو وہ ضرب المثل کے طور پر اپنی محفلوں میں بیان کیا کرتے تھے، اور ایک عزت کا مقام انہیں حاصل تھا اس حوالے سے کہ وہ ایک اچھے دیندار اور سمجھدار آدمی تھے. تو ان کی سمجھداری کی باتیں، ان کی عقل مندی کی باتیں، ان کے واقعات لوگوں میں مشہور تھے، مجلسوں میں سنائے جاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اس بندے کا یہاں پر ذکر فرمایا ہے اس صورت میں، اور یہ بتایا کہ وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ، کہ ہم نے لقمان کو حکمت و دانائی عطا کی تھی. حکمت سے مراد عقل مندی، سمجھداری، دانائی، یہ مراد ہوتی ہے. آج کل جو ایک لوگوں میں تصور ہے کہ لقمان جو ہے وہ کوئی دواؤں سے علاج کرنے والے حکیم تھے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ ایک سمجھدار اور دانشمند آدمی کے طور پر عرب میں بھی جانے جاتے تھے، اور یہی ان کی حیثیت تھی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ اس حکمت کا تقاضا یہ تھا، جو دانائی اللہ نے انہیں بخشی تھی، کہ انشکر للہ، کہ وہ اللہ کے شکر گزار بنے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے والے، اللہ کے آگے جھکنے والے، اللہ ہی کی تعریف اور بڑائی بیان کرنے والے. فرمایا وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِ، اور جو کوئی اللہ کی شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتا ہے تو اس کا یہ طرز عمل اس کے اپنے لیے ہی فائدہ مند ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی مخلوق اللہ کی عبادت کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی شان میں اضافہ ہوتا ہے، اللہ کی سلطنت مضبوط ہوتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ کی سلطنت تو جیسی ہے ویسی ہی رہے گی، اور اس میں ذرہ برابر نہ کسی کی عبادت سے کمی واقع ہو سکتی ہے اور نہ ہی اضافہ ہو سکتا ہے.
अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना, अल्लाह ताला की खालिस बंदगी और इबादत इख्तियार करना, अल्लाह ही को रुकू और सजदा करना, अल्लाह ताला ही से दुआएं और इल्तिजाएं करना, अल्लाह ताला ही के नाम पर खर्च करना, अल्लाह के नाम की नजरों नियाज करना, ये वो रवैया है कि जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया। क्योंकि तमाम मखलूकात को अल्लाह ने पैदा किया है, कोई भी चीज़ इस कायनात में ऐसी नहीं है कि जिसे अल्लाह ने तख्लीक ना किया हो, चाहे वो इंसान हो, जिन हो, फरिश्ते हों, या फिर जो है और दीगर जो भी मखलूकात हैं, जो रिस्क हम खाते हैं वो अल्लाह ताला का दिया हुआ है, हम सांस लेते हैं जिस हवा में वो अल्लाह ताला चलाता है, बारिश बरसती है अल्लाह के हुक्म से और इस ज़मीन से हमारे लिए अल्लाह ताला अनाज और फल और मेवे और सब्जियां और बहुत सी चीज़ें निकालता है, तो इन सारे एहसानात का ये तकाजा है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करें जिसकी नेमत हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके हम मोहताज हैं, जिसने हमें पैदा किया है, उसी की शुक्रगुजारी का रवैया अख्तियार करना, ये ऐन दानिशमंदी की बात है बनिस्बत इसके कि उसका शुक्र अदा किया जाए कि जिसने कुछ भी नहीं किया है, इस कायनात में कुछ भी नहीं बनाया है। तो अल्लाह ताला की नेमतें इस्तेमाल करने और बरतने के बाद फिर अल्लाह के बंदों का, अल्लाह की मखलूक का शुक्र अदा करना, ये रवैया वो है कि जिससे अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा नाराज़ होता है, सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला का कहर व गज़ब इस मामले पर होता है कि उसके साथ किसी को भी शरीक ठहराया जाए, चाहे वो कोई नबी हो, चाहे कोई वली हो, चाहे कोई जिन हो, कोई फरिश्ता हो, क्योंकि कोई भी अल्लाह का शरीक और साजी नहीं है, सब अल्लाह के मोहताज हैं, अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद हैं, और अंबिया अलैहिस्सलाम जितने भी दुनिया में आए हैं अल्लाह के हुक्म से, उनकी बुनियादी दावत यही रही है कि अनेबुदुल्लाह वस्तनिबुत्तागूत, कहे इंसानों एक अल्लाह की इबादत करो, और जो एक अल्लाह की इबादत से तुम्हें रोके, अपनी इबादत और बंदगी की तरफ तुम्हें बुलाए, उसका हुक्म दे तो उसका इनकार करो, उससे बच जाओ, वो तुम्हारा दुश्मन है, चाहे वो कोई सियासी लीडर हो, चाहे कोई मजहबी रहनुमा हो, चाहे कोई दुर्वेश हो, कोई भी हो, इबादत और बंदगी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का हक है। तो यही दावत जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश मक्का के सामने पेश की थी, जिनके दरमियान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत से पहले 40 साल गुजारे थे और वो आपकी ज़िंदगी को अच्छी तरह से जानते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत वो इज्जत करते थे, एहतराम करते थे, वो ये जानते थे कि ये नहायत सच्चे आदमी हैं, कभी ये झूठ नहीं बोलते हैं, कभी किसी के साथ कोई नाइंसाफी इन्होंने नहीं की है, हमेशा ये जो मजलूम होते हैं उनका साथ देते हैं, गरीबों के काम आते हैं, और हमदर्दी और गमगुसारी का इनका तरीका है। तो ये बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात के तौर पर वो अच्छी तरह से जानते थे। अल्लाह ताला ने उनको 40 साल की उम्र में नबूवत के मनसब पर फायज फरमाया और ये हुक्म दिया कि कुम फानजिर व रब्बा का फकब्बिर, के अब आप उठें, लोगों को डराएं उस अंजाम से जिसकी तरफ वो जा रहे हैं जहन्नम की सूरत में, और अपने रब की बड़ाई बयान करें। दुनिया वाले अल्लाह के बंदों की बड़ाई के झंडे बुलंद करने में लगे हुए हैं, वो ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने अपनी सिफात और अपने इख्तियारात अपने बंदों को दे दिए हैं, किसी को मुश्किल कुशा बना दिया है, किसी को हाजत रवा बना दिया है, किसी को बिगड़ियां बनाने के इख्तियार दे दिए हैं, तो किसी को रोजी में इजाफे का इख्तियार दे दिया है। तो ये जो अल्लाह के बंदों की बड़ाई मानने वाले लोग हैं, इनके सामने आप अल्लाह की बड़ाई बयान करें और ये बताएं कि एक अल्लाह ने ये सारी कायनात बनाई है, अकेला अल्लाह ही इसके सारे निज़ाम को चलाता है, कोई भी उसका साजी और कोई भी शरीक नहीं है, कोई हाथ बटाने वाला नहीं है, अल्लाह ताला कमज़ोर नहीं है कि उसे किसी मददगार की ज़रूरत पेश आए।
वो दुनियावी हुक्मरानों की तरह से नहीं है कि अपने वजीरों और मशीरों का मोहताज हो, बल्कि वो हुक्म देता है और वो काम हो जाता है। अल्लाह ताला किसी से दबता नहीं है, कोई नहीं है कि जो अल्लाह को हुक्म दे सके। अल्लाह ताला जो है वो हुक्म देता है और वो नाफिज होता है, और तमाम मखलूकात जो है वो अल्लाह ताला के मोहताज हैं। अल्लाह ताला का दिया हुआ रिस्क वो इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से जो नेमत भी मिली है वो उसी की तरफ से मिली है, उसी को वो बरतते हैं, और अल्लाह ताला ही का शुक्र अदा करना उनके जिम्मे वाजिब है। तो कुरैश के लोग जो मक्के में आबाद थे, उनकी अक्सरियत का आलम यह था कि वो अल्लाह के साथ अल्लाह के बंदों को शरीक और साझी बनाते थे। अल्लाह के नेक बंदों को भी, जैसे इब्राहिम अलैहि सलाम, इस्माइल अलैहि सलाम, उनकी भी मूर्तियां और मुजस्मे बनाकर उन्होंने खाना काबा में रखे हुए थे, और भी बहुत सारे लोगों के लात मनात उबुल उज्जा और कितने ही सैकड़ों माबूद उन्होंने बना रखे थे, और ये समझते थे कि ये अल्लाह के पास हमारी सिफारिश करते हैं तो हमारी परेशानियां दूर होती हैं, हमारी मुश्किलात ख़त्म होती हैं। अल्लाह ताला हमारी सुनता नहीं है, हम गुनाहगार लोग हैं, इनके ज़रिए से हमारे काम अल्लाह ताला कर देता है। तो इन हस्तियों की फर्जी शबीहें और मूर्तियां बनाकर खाना काबा में, अल्लाह के घर में उन्होंने रखी हुई थी। वो अल्लाह का घर जो इब्राहिम अलैहि सलाम अल्लाह के खलील ने खालिस अल्लाह की बंदगी के लिए बनाया था, और जो बुत परस्ती के दुश्मन थे, एक अल्लाह की इबादत करने वाले यकसू मुस्लिम थे, तो उनका नाम तो वो लेते थे कुरैश के लोग, लेकिन उनके तर्ज अमल के मुखालिफ चल रहे थे। एक अल्लाह की बंदगी के बजाय बेशुमार अल्लाह के उन्होंने शरीक बना रखे थे, और उनकी वो नजरों नियाज करते थे, उनको मुश्किल में पुकारते थे, उनको हाजत रवा समझते थे। इस सूरत के आखिर में भी अल्लाह ताला ने ये बताया है, और भी कुरान में कुछ मकामात पर अल्लाह ताला ने मुशरिकीन का तर्ज अमल बताया है कि जब ये सफर करते हैं पानी में और समंदर में तूफान आता है, इनकी कश्ती जो है वो डगमगाने लगती है, मौजें जो है बड़ी बड़ी नजर आने लगती हैं, कश्ती ऐसा लगता है कि अब डूबेगी और अब डूबेगी, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि फिर ये खालिस अल्लाह को पुकारते हैं। इसी सूरह लुकमान की आयत नंबर 32 में इरशाद फरमाया कि वैजा गशिया हम मौजून का जुलल, कि इन मक्के के लोगों का हाल ये है कि जब दरिया की लहरें साहिबानों की तरह से इनके ऊपर छा जाती हैं, और कश्ती जो है वो तिनके की तरह से लहरों पर डूबने के लिए नजर आती है, तो फरमाया फदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, तो ये खालिस अल्लाह को पुकारते हैं, फिर ये किसी बाबा को, किसी पीर को, किसी मलंग को नहीं पुकारते। उस वक्त यही कहते हैं कि या अल्लाह ताला तू ही बचाने वाला है, तू हमें इस परेशानी से बचा दे, इस तूफान को जो है वो ख़त्म कर दे, हमें सही सलामत किनारे तक पहुंचा दे। फरमाया फलम्मा नज्जाहु मिलल बर, फिर जब हम इनको खुश्की पर पहुंचा देते हैं, तूफान से ये सही सलामत निकल कर अपनी जान बचाकर खुश्की पर पहुंच जाते हैं, फमिनहुम मुख्तसिद, तो इनमें से थोड़े ही हैं जो इंसाफ पर कायम रहते हैं कि कहते हैं कि अल्लाह ने हमें बचा लिया, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का बड़ा एहसान हो गया कि हम बच गए, वरना अक्सरियत जो है वो यही कहती है कि हमारे बाबाओं ने हमारे ऊपर करम कर दिया, हमारे मुश्किल कुशा और हाजत रवा हमारे काम आ गए, उनकी वजह से हम बच गए। तो अल्लाह ने बताया कि पानी के अंदर तो इनको अल्लाह के अलावा कोई याद नहीं रहता जब तूफान में ये घिरते हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला इनको निजात दे देता है तो फिर इनका तर्ज अमल अल्लाह ताला से बगावत का हो जाता है। वमा यजहदु भी आयातिना इल्ला कुल्लु खत्तारिन कफूर, और
हमारी आयतों से वही इनकार करते हैं जो नाशुक्रे और अल्लाह से अहद को तोड़ने वाले लोग। तो ये उनका हाल था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने जब ये दावत पेश की कि वो एक अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह ताला ही को मुश्किल कुशा हाजत रवा समझें, अल्लाह ताला ही को रुकू करें, अल्लाह ही को सजदा करें और अपने हाथ से जो ये माबूद बनाते हैं मिट्टी पत्थर और लकड़ी के, इनको अल्लाह का शरीक बनाना छोड़ दें, जिनको ये अपने हाथों से बनाते हैं वो इनकी मुश्किल कुशाई और हाजत रवाई कैसे कर सकते हैं? वो तो अपनी तखलीक में तुम्हारे मोहताज हैं, तो फिर वो तुम्हारे मुश्किल कुशा हाजत रवा कैसे हो गए? तो चाहे वो अल्लाह के नेक बंदे थे लेकिन बहरहाल अल्लाह के वो शरीक और साजी नहीं है, इस बात से तौबा करो और खालिस अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो, एक अल्लाह के नाम की नजरों नियाज करो, एक अल्लाह ताला को मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझो, अल्लाह ताला ही को अपनी मुश्किलात में मदद के लिए पुकारो और अल्लाह ताला ही को रुकू और सजदा करो, अल्लाह के साथ शिर्क छोड़ दो तो अल्लाह ताला तुमसे राजी हो जाएगा, तुम्हारे ऊपर अल्लाह की मेहरबानियां होंगी बेशुमार, अल्लाह की तुम्हारे ऊपर नेमतें होंगी, और जब मरोगे तो उसके बाद अल्लाह के अजाब से बच जाओगे जो जहन्नम की सूरत में नाकाबिले बर्दाश्त है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दावत जो है उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गई और उन्होंने जो है सख्ती से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की। थोड़े ही लोग थे जो कि ईमान लेकर आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनका साथ दिया, वरना अक्सरियत जो है वो दुश्मनी पर उतर आई और जो पहले सादिक और अमीन कहते थे वो कज़्ज़ाब कहने लगे, साहिर कहने लगे, काहिन कहने लगे, शायर कहने लगे, तरह तरह के बेबुनियाद इल्जामात लगाने लगे। अल्लाह ताला ने सूरह सात में ये बताया है कि वो ये कहते थे कि आज आलल आलिहता इलाहम वाहिदा इन हाजा ला शयउन उजाब, कि ये जो शख्स है ये कहता है कि कोई ये जो मुतफर्रिक इलाह हमने बना रखे हैं, किसी को हम दाता कहते हैं, किसी को दस्तगीर कहते हैं, किसी को मुश्किल कुशा कहते हैं, कोई बिजलियां बनाने वाला है, कोई फरियादें सुनने वाला है, कोई गौस है, तो ये शख्स ये कहता है कि ये सब गलत, एक अल्लाह ताला ही की ये सारी सिफात है, एक अल्लाह ही मुश्किल कुशा भी है, एक अल्लाह ही हाजत रवा भी है, वही बिगड़ियां बनाने वाला भी है, वही जिंदगी और मौत देने वाला भी है, वही फायदा और नुकसान देने वाला भी है, हर किस्म की ताकत और कुव्वत का मालिक एक अल्लाह। तो वो कहते थे कि इन हाजा ला शयउन उजाब, ये तो बड़ी अजीब बात है, मा समेना भी हाजा फिल मिल्लत अल आखिरा, हमने अपने बाप दादा से कभी ये बातें नहीं सुनी, बाप दादा से तो यही सुनते आए हैं कि ये फलां बाबा मुश्किल कुशा है, फलां बाबा हाजत रवा है, फलां मजार से बीमारी दूर होती है और फलां मजार से औलाद मिलती है। तो उनकी अक्सरियत इस बात को मानने से इनकारी थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाहिर है कि जुबान इंतहाई नरम थी, इंतहाई हमदर्दी से लोगों को समझाते थे, भरपूर दलाइल के साथ लोगों को समझाते थे, लेकिन अक्सरियत इस वजह से मानने को तैयार नहीं थी कि हम अपने बाप दादा के दीन को कैसे छोड़ दें। जो चीज़ हम अपने बाप दादा को करते देखते चले आए हैं तो तुम्हारे कहने से ये छोड़ दें, उनको हम गलत करार दे दें तो ये हमसे नहीं हो सकता। तो अल्लाह ताला ने कुरान में कई जगहों पर ये बताया है कि ये बाप दादा की अंधी तकलीद कर रहे हैं, ये नहीं सोचते कि अगर वो गलती पर थे तो हम इस गलती से बच जाएं, अगर उन्हें हिदायत का रास्ता पता नहीं था, इनके सामने आ गया तो इन्हें चाहिए कि ये बढ़कर हिदायत के रास्ते को इख्तियार करें। तो चाहे इनके बाप दादा ना कुछ अकल रखते हों और ना ही सीधे रास्ते पर हों, फिर भी ये अंधाधुंध इसी रास्ते पर चलते रहेंगे, और ये तर्ज अमल हर दौर में तकरीबन लोगों का होता है कि वो ये देखते हैं कि जी हमारे घर में, हमारे खानदान में, हमारे आबाओ अजदाद से क्या होता चला आ रहा है। उनके सामने अल्लाह की बात, कुरान की बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात रखी जाए
तो वो यही कहते हैं कि जी हमारे यहाँ तो ये हमने तो जब से आँख खोली है यही कुछ देखा है, ये बाबाओं की नजरों नियाज, ये 11वीं, ये 12वीं, ये कुंडे, ये हलीम और शरबत, और ये मुहर्रम की सबीलें, और ये मजार और आस्थानों के ऊपर हाजिरी देना, तो ये बातें हम कैसे छोड़ सकते हैं। तो हालांकि बात वो होती है जो दलील की हो, जिसके लिए अल्लाह की बात और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मौजूद हो, वो बात काबिले तस्लीम होती है। और जिन चीज़ों का अल्लाह और उसके रसूल ने मना किया है, तो वो बहरहाल एक ईमान के दावेदार को उसे छोड़ना पड़ता है, उससे अलग होना पड़ता है, अगर अल्लाह को राजी करना है। तो अल्लाह ताला ने कुरान जो नाजिल फरमाया, मक्के में जो सूरतें नाजिल फरमाई, उसमें भरपूर तरीके से तौहीद के दलाइल दिए हैं। ये बताया है कि अल्लाह को अकेला मानने की अगर तुम्हें तलकीन की जा रही है तो उसकी वजह क्या है, जरा सोचो और गौर करो। अल्लाह ताला ने ये बताया कि आयत नंबर 10 में कि खलकत समावाती भी गैरी अमदिन तरौना, कि अल्लाह ताला जिसकी खालिश इबादत और बंदगी की दावत तुम्हें दी जा रही है, उसकी अजमत और उसकी शान का आलम यह है कि उसने ये 7 आसमान बगैर किसी सुतून के बना दिए हैं। कोई सुतून तुम देख नहीं सकते, ये जो आसमान छत की सूरत में हमारे सरों पर नजर आता है, अल्लाह ताला फरमाता है कि बगैर किसी सुतून के कायम है। दुनिया में हम कोई छत बनाते हैं तो उसके नीचे सहारा देते हैं, सुतूनों का, दीवारों का, उसके बगैर जो है कोई छत कायम नहीं रह सकती है। लेकिन अल्लाह ताला ने इतनी वसी छत आसमान की सूरत में हमारे सरों पर रखी है और बगैर किसी सुतून के सहारे के वो कायम है, तो अल्लाह ताला कितनी अजमत और कितनी जबरदस्त ताकत वाला रब है। फरमाया वा अल्का फिल अर्दी रवासियान तमीदा बिकुम, और अल्लाह ताला ने ही जमीन के अंदर पहाड़ जमा दिए हैं कि वो तुम्हें लेकर कहीं एक तरफ ढलक ना जाए। अल्लाह ताला ने ये जो पहाड़ जमीन में बनाए हैं, बड़े बड़े रखे हैं, तो ये जमीन को एक जगह रोके रखने का जरिया है। ये अल्लाह ताला का जबरदस्त इंतजाम है। उसने इंसान के रहने बसने के लिए तमाम सहूलियात जिसकी जरूरत थी हमें वो फराहम की, वरना अगर ये जमीन हिलती जुलती रहती तो हमारे लिए इसके ऊपर रहना, सोना, काम काज करना कितना मुश्किल होता। आज हम सुकून से काम करते हैं अपना, सुकून से हम सोते हैं, सुकून से जो है जिंदगी गुजारते हैं, तो हम ये सोचें कि ये सारे असबाब जिनकी वजह से हम जिंदगी इतने आराम से गुजार रहे हैं, ये अल्लाह ताला के पैदा करता है, तो शुक्र भी हमें अल्लाह ही का अदा करना चाहिए। अपनी हर जरूरत और अपनी हर चीज जो है अल्लाह से मांगनी चाहिए, जिसका ये हुक्म है कि मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा। अल्लाह के आगे झुकना चाहिए, रुको सजदा करना चाहिए, किसी कब्र के आगे, किसी पीर के आगे, किसी अलम ताजिए झंडे के आगे, किसी बुत के आगे, किसी आस्थाने पे नहीं झुकना चाहिए, वहां रुको सजदा नहीं करना चाहिए। ये जो हमारे पास माल है, जो भी नेमतें हैं अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, तो अल्लाह ताला के नाम पे इसे खर्च करना चाहिए, अल्लाह के नाम की नजरों नियाज करनी चाहिए। तो फरमाया कि वो बस्ता फी हम इन कुल्ली दाब्बा, और अल्लाह ताला ने जमीन में हर तरह के जानदार फैला दिए हैं। बड़े बड़े जानदार भी हैं, हाथी भी हैं, जराफे भी हैं, और बड़े बड़े जो है जानवर हैं, छोटे छोटे भी जानवर हैं, कीड़े मकोड़े भी हैं, परिंदे भी हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये हयात का तनव्वो अल्लाह ताला का पैदा करता है, और हर चीज का इस कायनात के अंदर एक किरदार है। वो चीज खत्म हो जाए तो फिर ये निजाम जो है मुतासिर हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने ये सारे तुम्हारे ऊपर एहसानात किए हैं, वानजलना मिनस समाई मान, और अल्लाह ताला आसमान से पानी बरसाता है बारिश की सूरत में, फम बतना फी हम इन कुल्ले जोजिन करीम, और उससे हर
हर तरह की अल्लाह ताला उम्दा और नफीस चीजें हमें जमीन से निकाल कर देता है, चाहे वो फलों की सूरत में हो। हम हर मौसम में तरह तरह के फल खाते हैं, ये हम सोचें कि ये अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर एहसान किया है, किसी बाबा ने, किसी पीर ने, किसी मलंग ने या किसी कलंदर ने नहीं किया। हम सब्जियां खाते हैं मुख्तलिफ जायके की, हम जो है मुख्तलिफ जानवरों का गोश्त खाते हैं जो अल्लाह ने हलाल किए हैं हमारे लिए, तो ये सारी नेमतें अल्लाह ताला ही की तो दी हुई है। तो अल्लाह ने फरमाया कि कितनी उम्दा चीजें तुम्हारे लिए हमने पैदा की हैं, तरह तरह के खुश रंग फूल अल्लाह ने पैदा किए हैं जिनमें इंतहाई बेहतरीन खुशबू होती है, उन फूलों से रस चूस कर शहद की मक्खी जो है शहद बनाती है, वो हमारे लिए कितनी मुफीद चीज है। तो अल्लाह ताला की इस कायनात में इंसान गौर करता जाए तो वो हैरान होता जाएगा कि अल्लाह ताला हम पे कितना मेहरबान रहता है, कितनी शफकत है उसकी हमारे ऊपर। अल्लाह ने फरमाया कि हाजा खल्कुल्ला, ये तो है अल्लाह की तखलीक, अल्लाह ने ये सब कुछ बनाया जो तुम्हारे सामने बयान किया है। फरमाया फारूनी माजा खलक अल्लज़ीना मिन दूनी ही, तो जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो उन्होंने क्या बनाया है वो तो जरा दिखाओ, कोई पौधे की एक पत्ती ही दिखाओ कि ये हमारे बाबा ने या फला हजरत ने बनाई, या कोई एक चीज इस कायनात में इशारा करके दिखाओ कि ये अल्लाह ने नहीं बनाई है, ये हमारे बाबा और हमारे हजरत ने बनाई है। तो अल्लाह ताला खुला चैलेंज देता है कि फारूनी माजा खलक अल्लज़ीना मिन दूनी, कि मुझे दिखाओ कि जिनको तुम मुश्किल कुशा हाजत रवा कहते हो, जिनको तुमने कायनात में ये समझ रखा है कि अल्लाह ने इनको इख्तियार दिए हैं, इनके पास बड़ी ताकत है, ये बहुत कुछ कर सकते हैं, तो इन्होंने कायनात में क्या चीज बनाई है। बल्कि जालिमून फी जलालिम मुबीन, बल्कि ये जालिम जो है ये खुली गुमराही में पड़े हुए हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में दूसरी जगहों पर ये बताया है, सूरह मोमिनून में और दूसरी जगहों पर, कि मक्के के लोग ये मानते थे कि ये कायनात अल्लाह ने बनाई है, बारिश अल्लाह बरसाता है, जमीन अल्लाह ने बिछाई है, आसमान अल्लाह ने बनाया है, ये सब चीजें वो मानते थे। लेकिन वो ये कहते थे कि अल्लाह ताला ने जो है इनको मुकर्रर किया है अपने बात सिफात देकर, तो ये हमारे काम करते हैं, और अगर कर ना सकें तो अल्लाह ताला से ये सिफारिश करती हैं हस्तियां, ये लात मनात हुबल उज्जा इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम, तो ये अल्लाह के पास हमारी सिफारिश करते हैं तो फिर हमारे काम बनते हैं, वरना अल्लाह ताला हमारी सुनता नहीं। अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 18 में फरमाया कि वयाबुदून मिन दूनिल्लाह, कि ये लोग अल्लाह के अलावा जिन दूसरी हस्तियों की पूजा पाठ कर रहे हैं, उनकी इबादत व बंदगी कर रहे हैं अल्लाह के अलावा। फरमाया कि कहते हैं कि इनसे पूछा जाए कि माला यजुर्रुहुम वला यनफउहुम, कि ये ना तुम्हें कोई फायदा दे सकते हैं ना नुकसान दे सकते हैं, क्यों पूछते हो इनको, क्या जाता है इनकी बाबा के पास हाजिरी देकर तुम्हें क्या मिलता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये कहते हैं वयकुलूना हा उलाई शुफाउना इंदल्ला, कि ये अल्लाह के पास हमारे सिफारशी हैं, ये सिफारिश करते हैं तो अल्लाह ताला हमें देता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि कुल अतुनब्बिउन अल्लाह बिमा ला यालमु फिस समावाति वला फिल अर्द, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे ये कहें कि तुम अल्लाह को ऐसी बात बताने चले हो कि जिसका अल्लाह ताला को इस जमीन व आसमान में पता नहीं है। कायनात की हर हर शय अल्लाह के इल्म में है, अल्लाह ने सब कुछ बनाया है, तो अल्लाह ने तो कोई सिफारिशी तो नहीं बनाया, किसी को मुकर्रर नहीं किया कि वो अल्लाह के पास सिफारिश करे, क्योंकि सिफारिश वो करता है जिसके पास इल्म ज्यादा होता है और उससे करता है जिसके पास इख्तियार ज्यादा होता है। अल्लाह ताला के पास सारा इल्म भी है सारा इख्तियार भी है, उसे कौन बताएगा कि फलां को ये चीज चाहिए और फलां को इस चीज की जरूरत है। अल्लाह ताला तो दिलों में पैदा होने वाले ख्यालात को भी जानता है। तो फरमाया सुभानहू व तआला अम्मा यशरिकून, अल्लाह ताला इस शिर्क से पाक है, बुलंदो बाला है उसकी हस्ती जो तुम उसके साथ कर रहे हो।
ये उनका तर्ज अमल था। और आज अफसोस की बात है कि कितने ही आज लोग हैं जो ये कहते हैं कि अल्लाह ताला बगैर वसीले के नहीं सुनता है। ये कब्र वाले, ये मजार वाले, ये हमारे वास्ते वसीले हैं। हालांकि कब्र वाले या मजार वाले वो मर के मिट्टी में मिल चुके हैं। कोई भी इंसान मरने के बाद जिंदा नहीं रहता, मिट्टी में मिल के ख़त्म हो जाता है। अल्लाह ताला ने सबके लिए एक ही उसूल बनाया है कि मिट्टी से इंसान को बनाया है और मरने के बाद उसे मिट्टी के हवाले कर दिया जाता है और कुछ हफ्ते में वो गल सड़ के उसका जिस्म मिट्टी बन जाता है। अब वो जिंदा ही नहीं है, मौजूद ही नहीं है, तो फिर वो कैसे मुश्किल कुशाई हाजत रवाई करेगा या फिर कैसे अल्लाह के पास सिफारिश करेगा? उसका इस दुनिया से ताल्लुक और नाता ही ख़त्म हो जाता है। वो एक दूसरी दुनिया में चला जाता है कि जहाँ से कयामत के दिन उसने वापस आना है। तो लेकिन फिर भी अक्सरियत जो है आज लोगों की ये अकीदा रखती है कि ये कब्र वाले हमारी सिफारिश करते हैं, अल्लाह हमारी सुनता नहीं है, हम गुनाहगार लोग हैं। अल्लाह ताला का सूरह बकरा में ये हुक्म है, सूरह मोमिन में, वकाल रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम, कि तुम्हारा रब ये कहता है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। वल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिलीन, और जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं तो उनको मैं जलील करके जहन्नम में डाल दूंगा। तो अल्लाह को पुकारना अल्लाह की इबादत है। जो अल्लाह को नहीं पुकारते, अल्लाह से नहीं मांगते, अल्लाह के बजाय दूसरों से मांगते हैं, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि वो मेरी इबादत से तकब्बुर कर रहे हैं। अल्लाह ताला तो वो रब है कि जो मांगने पे खुश होता है और ना मांगने पे नाराज होता है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह बकरा में कि वैजा सहाला का इबादी अन्नी फैनी करीब, कह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे जब तुमसे मेरे बारे में पूछें तो उन्हें ये बताओ कि मैं उनसे बहुत करीब हूँ। ना सिर्फ ये कि करीब हूँ बल्कि उजीबु दावत अद्दाई इज़ा दान, जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूँ, कबूल करता हूँ उसकी दुआ को, सुनता हूँ। फलयस्तजीबुली, तो इन्हें चाहिए कि वो मुझी से दुआ की कबूलियत की तवक्को और उम्मीद रखें। वलयूमिनु भी, और मेरे पर पूरा ईमान रखें कि अल्लाह ताला ही हमारा रब है, वही हमारी दुआएं सुनने वाला और मुश्किलात और परेशानियां दूर करने वाला है। फरमाया लअल्लहुम यरशुदून, इस तरीके से वो सीधे रास्ते को पा लेंगे। तो अल्लाह ताला ने उसके बाद फिर ये जिक्र फरमाया कि वलकद आतैना लुकमान अलहिकमा, कि हमने लुकमान को हिकमत अता की थी। तो अल्लाह ने ये बताया कि देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दावत और जो बातें तुम्हारे सामने पेश कर रहे हैं ये कोई नई बातें नहीं हैं, बल्कि तुम जिनकी दानिशमंदी और अकलमंदी के वाकयात सुनाते हो अपनी महफिलों में, जिनको तुम इंतहाई दानिशमंद इंसान समझते हो लुकमान को, तो उसकी तालीम को देखो, उसने भी यही तालीम दी थी। यही बात उसकी थी कि अल्लाह ताला ही की हर हाल में इबादत होनी चाहिए। तो फरमाया कि अनिश्कुरलिल्लाह, हमने लुकमान को हिकमत दी थी ताकि वो अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा बने। वमन यशकुर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी, और जो अल्लाह ताला का शुक्र गुजार बंदा बनता है तो ये रवैया उसके अपने लिए ही फ़ायदा मंद होता है, क्योंकि जो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेगा अल्लाह उससे खुश होगा, अल्लाह उससे राज़ी होगा। जब अल्लाह ताला उससे राज़ी होगा तो उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा, उसे अपनी रहमत से नवाजेगा। तो ये जो शुक्रगुजारी का रवैया है ये हमारे अपने फ़ायदे की चीज़ है। फरमाया वमन कफरा, और जो कुफर करे अल्लाह की शुक्रगुजारी के बजाय नाफरमानी और सरकशी का रवैया अख्तियार करे, अल्लाह के अहकामात से बगावत करे, अल्लाह के साथ उसकी मखलूक को साजी और हमसर बनाए, फरमाया फ़इन्नल्लाहा गनीयुन हमीद, अल्लाह ताला बेपरवाह है और काबिल तारीफ हम्दो सना का मुस्तहिक तो वो है ही, यानी अल्लाह ताला को उसकी कोई परवाह नहीं है अगर कोई कुफर करता है तो। अल्लाह ताला की बादशाहत कोई दुनियावी हुकूमत नहीं है कि जो वोटों के सहारे कायम हो या
लोग जो है उसे उसका तहफ्फुज़ करते हों, तो फरमाया कि ये कुफर का रवैया अल्लाह ताला की नाराजगी का सबब है, और अल्लाह ताला को ऐसे शख्स की कोई परवाह नहीं है जो उसका शुक्र अदा नहीं करता। फरमाया कि वही खाला लुकमान लिबनी ही वह हुआ याइदुहु, कि देखो लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए क्या कहा था। वह हुआ याइदुहु, जबकि वो उसे नसीहत कर रहा था, यानी बेटे को वो समझा रहे थे, अपने बेटे को वो तालीम दे रहे थे। जाहिर है कि बाप अपने औलाद को अच्छी ही चीजें सिखाता है, वो यही सोचता है कि किसी नुकसान से ये बचे रहें, किसी परेशानी में ना पड़े, अच्छे इंसान बने, अच्छी जिंदगी गुजारें, और इन्हें कोई नुकसान ना हो, कोई परेशानी ना हो। बाप से ज्यादा औलाद का कौन खैरख्वाह हो सकता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा था कि या